दुधारू पशु जैसे गाय, भैंस, इनका अडर व लेविटी बढ़ाने के लिए सबसे ज़रूरी स्वर्णयुग विटामिन एच, जो देता है सबसे अधिक मात्रा में विटामिन एच, जो कि है 50 mcg 1 ml में, अब उपलब्ध है अमेज़ॉन पर केवल 930 रुपये में, और डायरेक्ट कंपनी से खरीदने पर केवल मिलेगा 810 रुपये में। डायरेक्ट कंपनी से लेने के लिए गूगल पर जाकर लिखें www.swarnyuga.com और वेबसाइट पर जाकर खरीदें, या डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक पर क्लिक करें और डायरेक्ट परचेज करें। धन्यवाद।